एक छोटा सा चिक था जिसका नाम चीकू था। चीकू बहुत ही प्यारा और मासूम था। उसकी नन्ही सी आंखें दुनिया को हैरानी से देखती थीं और वो हमेशा अपनी माँ के पास रहना चाहता था। एक दिन चीकू भीड़ में खो गया। वो सड़क के किनारे खड़ा था, भूखा और डरा हुआ। लोग उसके पास से गुजरते रहे। कुछ लोग उसकी क्यूट सी हालत देखकर वीडियो बनाने लगे और यूट्यूब पर डाल दिया, लॉस्ट बेबी चिक जैसे ट्रेंडिंग टाइटल्स के साथ। चीकू को कैमरास का मतलब नहीं पता था। उसे सिर्फ अपनी माँ की याद आ रही थी। वो धीरे धीरे चहचहाने लगा जैसे किसी मदद का इंतजार कर रहा हो। तभी एक छोटी सी लड़की ने चीकू को देखा। उसने प्यार से उसे उठाया, थोड़े से दाने खिलाए और उसे गर्मी दी। चीकू को पहली बार लगा कि सब कुछ ठीक हो सकता है। थोड़ी देर बाद माँ मुर्गी वापस आ गई। चीकू खुशी से चीख पड़ा और माँ के पास भाग गया। उस दिन चीकू ने सीखा कि छोटा होना कमजोरी नहीं होता और थोड़ा सा प्यार जिंदगी को खूबसूरत बना देता है। और वो छोटा सा चिक फिर से अपनी माँ के साथ खुशी से रहने लगा। एक छोटी सी बिल्ली थी जिसका नाम मिष्टी था। मिष्टी बहुत ही गरीब थी। उसके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं होता था और उसने पहने हुए कपड़े भी पुराने और फटे हुए थे। रोज वो शहर की गलियों में भटकती, कभी डस्टबिन के पास खाना ढूंढती तो कभी किसी के घर के बाहर थोड़ी सी रोटी की आस लगाती। लोग मिष्टी को देखकर रुकते नहीं थे। कुछ लोग हंसते थे और कुछ लोग उसकी मजबूरी की वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डाल देते, पुअर कैट लाइफ जैसे ट्रेंडिंग टाइटल्स के साथ। मिष्टी बस चुपचाप उन कैमरास को देखती रहती, समझ नहीं पाती कि उसका दर्द लोगों के लिए तमाशा कैसे बन गया। एक दिन सर्दी बहुत ज्यादा थी। मिष्टी भूख और ठंड से कांप रही थी। वो एक चाय की दुकान के कोने में बैठ गई। आंखों में बस एक ही सवाल था, क्या आज कोई मदद करेगा? तभी एक छोटा लड़का वहां आया। उसने मिष्टी को देखा, फिर बिना कुछ बोले अपनी चाय के साथ आई बिस्कुट मिष्टी के आगे रख दिए। उसने अपनी जैकेट उतारी और प्यार से मिष्टी के ऊपर डाल दी। उस पल मिष्टी को समझ आया, गरीबी दर्द देती है पर इंसानियत उस दर्द से भी बड़ी होती है। छोटा सा डक पानी में गिरा और पूरा तालाब चुप हो गया। उस छोटे डक का नाम था पिंकू। पिंकू सबसे अलग था क्योंकि उसे पानी से थोड़ा डर लगता था। जब बाकी डक्स तैरते थे, पिंकू किनारे बैठकर सिर्फ देखता रहता। एक दिन तेज हवा चली और पिंकू फिसलकर तालाब में गिर गया। उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैं डूब जाऊंगा, उसने सोचा। पर अचानक उसके नन्हे पंख अपने आप हिलने लगे। पानी उसका दुश्मन नहीं था, वो तो उसका दोस्त निकला। पिंकू तैरने लगा, पहले धीरे फिर तेज। तालाब के सारे डक्स खुश हो गए। पिंकू मुस्कुराया और बोला, डर के पीछे ही हिम्मत छुपी होती है। उस दिन से पिंकू सिर्फ एक छोटा डक नहीं रहा, वो एक बहादुर डक बन गया। एक छोटा सा चूहा था, नाम था मिंटू। रोज रात को वो अंधेरे घर में रोटी के टुकड़े ढूंढता, पर अपनी माँ के लिए। एक दिन बिल्ली ने उसे पकड़ लिया। मिंटू रोया नहीं, बस बोला, प्लीज मेरी माँ भूखी है। बिल्ली रुक गई। उस रात मिंटू घर लौटा और पहली बार माँ के चेहरे पर मुस्कान थी। कभी-कभी छोटी सी हिम्मत भी दिल जीत लेती है। उस दिन जंगल अचानक खामोश हो गया। नन्हा खरगोश चुपचाप पेड़ के नीचे बैठा था। सब हंसते थे उसकी डरपोक आंखों पर। आज आग लगी थी जंगल में और सब जानवर भाग रहे थे। खरगोश कांपा, फिर माँ की आवाज याद आई,
डर के आगे भी दिल होता है। वो दौड़ा, छोटी टांगों से रास्ता दिखाया और कई जानें बच गईं। आग बुझ गई। जंगल बोला, सबसे छोटा दिल, सबसे बड़ा साहस। क्या इतना छोटा दिल भी इतना बड़ा सपना देख सकता है? तूफान की ठंडी सुबह कांपती डाल पर एक नन्ही गिलहरी बैठी थी। उसका घोंसला टूट चुका था, सब कुछ बिखर गया था। हर कोई कहता, छोड़ दे, तू बहुत छोटी है। लेकिन गिलहरी रोज एक एक तिनका लाती रही। कभी गिरी, कभी रोई, पर रुकी नहीं। उसकी आंखों में डर था, पर उससे बड़ा हौसला था। कुछ दिनों बाद उसी डाल पर फिर से घोंसला था। गिलहरी मुस्कुराई, क्योंकि उसने सीख लिया था, सपने आकार नहीं देखते, हिम्मत देखते हैं। कभी कभी सबसे ज्यादा दर्द वही महसूस करता है जो बोल नहीं सकता। ठंडी रात में सड़क किनारे कांपता एक छोटा सा पिल्ला हर गुजरते कदम में अपना घर ढूंढता रहा। लोग आए, देखे और चले गए, पर उसकी आंखों की उम्मीद बुझी नहीं। फिर एक नन्हा हाथ आगे बढ़ा, जिसने उसे डर नहीं, प्यार दिया। उस पल पिल्ले ने समझ लिया, घर दीवारों से नहीं, दिलों से बनते हैं। और एक छोटी सी जान किसी की पूरी दुनिया बन गई। एक छोटा सा चूजा था, वो अपनी माँ के पंख जगह होती है। ताकत है। एक मुर्गी के आंगन में एक नन्हा चूजा रहता था, मासूम, डरपोक और प्यारा। मुर्गी उसे हमेशा दाने चुनना, समय पर घर लौटना सिखाती थी। लेकिन चूजा पास की शोरगुल वाले झुंड से आकर्षित हो गया। वहां सब जमीन खोदते, झगड़ते और चिल्लाते थे। कुछ दिनों में चूजा भी वैसा ही हो गया, बेचैन और रूखा। एक दिन चोट लगने पर वह रोता हुआ माँ के पास आया। मुर्गी ने उसे पंखों में समेटकर कहा, बेटा, जैसी संगत वैसी रंगत, अच्छे के साथ रहोगे, अच्छे बनोगे। चूजे की आंखों में समझ की चमक आ गई। घने जंगल की उस सुबह एक हल्की सी सिसकी ने सब कुछ बदल दिया। छोटा सा बंदर आम तोड़ रहा था कि झाड़ियों में उसे एक नन्हा पपी दिखा। कीचड़ में सना, कांपता हुआ, आंखों में डर। बंदर ने अपना आम नीचे रख दिया और चुपचाप उसके पास बैठ गया। वो अजनबी था, अलग था, फिर भी उसका दर्द समझ में आता था। यहीं से दोस्ती शुरू हुई। हर दिन बंदर फल लाता और पपी पास बैठकर सुकून देता। बंदर ने उसे जंगल की आवाजें सिखाईं और पपी ने उसे सिखाया कि डर के बावजूद कैसे मुस्कुराया जाता है। रात को दोनों साथ सोते। फिर एक दिन तूफान आया, बिजली चमकी, पपी डर कर भाग गया। बंदर रोता हुआ उसे ढूंढता रहा। जब उसे पाया तो कस कर गले लगा लिया। उस दिन के बाद जंगल कभी खामोश नहीं लगा, क्योंकि सच्ची दोस्ती वहां भी उजाला कर देती है जहां पहले सिर्फ डर था।
एक छोटा सा पपी था जिसका नाम मोती था। मोती बहुत ही शरारती और बहुत प्यारा था। उसकी आंखों में हमेशा चमक रहती थी और उसकी छोटी सी पूंछ हर समय हिलती रहती थी। वो एक गांव के छोटे से घर के बाहर रहता था और वहां के सभी लोग मोती से बहुत प्यार करते थे। हर सुबह मोती बच्चों के साथ खेलता था, कभी दौड़ता, कभी उछलता, और शाम को जब सूरज ढल जाता तो मोती दादी के पास जाकर चुपचाप बैठ जाता और उनकी मीठी मीठी कहानियां सुनता। एक दिन बच्चों, अचानक जोर की बारिश होने लगी। बारिश इतनी तेज थी कि गांव के सारे लोग अपने अपने घरों में चले गए। तभी मोती ने देखा कि एक छोटी सी बिल्ली पेड़ के नीचे बैठी कांप रही है और बारिश में पूरी तरह भीग रही है। मोती बिल्कुल नहीं डरा। वो तुरंत उस बिल्ली के पास दौड़कर गया और अपने छोटे से शरीर से उसे ढक लिया। दोनों पूरी तरह भीग गए, लेकिन दोनों सुरक्षित थे। जब गांव वालों ने ये देखा तो उनकी आंखें खुशी और प्यार से भर आईं। उस दिन के बाद बच्चों, मोती सिर्फ एक पपी नहीं रहा, वो पूरे गांव का हीरो बन गया। एक छोटे एलिफेंट के कान बहुत बड़े थे, लेकिन उसका दिल बहुत अकेला था। जब वो अपने ही पैरों में उलझकर गिर जाता तो जंगल के जानवर हंसते थे। एक शांत दोपहर उसकी मुलाकात बरगद के पेड़ के नीचे एक छोटे से माउस से हुई। छोटे एलिफेंट ने पूछा, तुम मुझसे डरते नहीं हो? माउस मुस्कुराया, बड़ा होना डरावना नहीं होता, तेज होना बुरा नहीं होता। उस दिन से वे दोनों गहरे दोस्त बन गए। माउस छोटे एलिफेंट का दुख सुनता और छोटा एलिफेंट अपने बड़े कानों से माउस को बारिश और आंधी से बचाता। एक गर्मी में शिकारी आ गए। छोटा हाथी डर से जम गया। तब माउस, छोटा, तेज और बहादुर, दौड़ा, रस्सियां काट दी। छोटे एलिफेंट ने झुककर माउस को अपनी ट्रंक पर बैठा लिया। तुमने मुझे बचा लिया, छोटे हाथी ने धीमे से कहा। माउस हंसा, दोस्त यही तो करते हैं। और उस ट्री के नीचे बड़े और छोटे ने सीख लिया कि दोस्ती का कोई आकार नहीं होता, सिर्फ दिल होता है। अगर आज मैंने उड़ान ना भरी तो क्या कल फूल मुस्कुराएंगे? ये सोचकर नन्ही हनी बी के पंख कांप गए। सुबह की ठंडी हवा में सब हनी बीज निकल चुकी थीं, पर एक हनी बी डरी हुई थी। उसके पंख छोटे थे, दुनिया बड़ी। फिर उसने सूखे फूल को देखा, बिना रस, बिना रंग। उस हनी बी ने गहरी सांस ली और उड़ गई। रास्ते में तेज हवा आई, एक पंख भीग गया, आंखों में आंसू भर आए। मैं नहीं कर पाऊंगी, उसने सोचा। तभी एक फूल बोला, बस थोड़ा और पास आओ। हनी बी पहुंची, रस मिला। लौटते वक्त उसके पंख भारी थे, पर दिल हल्का। अगली सुबह गार्डन खिल उठा, फूल मुस्कुराए। हनी बी समझ गई कि छोटे पंख भी बड़ा बदलाव ला सकते हैं। ढी लेता है। एक घने जंगल में एक रैबिट शांति से कैरेट खा रहा था।
हवा में ग्रीनरी की खुशबू थी। तभी दूर से एक लायन की नजर उस पर पड़ी। लायन की आंखों में भूख चमकी और वो तेजी से रैबिट की तरफ दौड़ा। लायन को आते देख रैबिट का दिल धक धक करने लगा। वो पूरी ताकत से अपने बिल की ओर भागा। आगे रैबिट, ठीक उसके पीछे लायन। जंगल की जमीन पर बस दौड़ की आवाजें थीं। किसी तरह रैबिट स्पीड से अपने बिल में घुस गया। लायन बाहर आकर रुका और बोला, मैं तो तुमसे तेज दौड़ता हूँ, फिर तुम बच कैसे गए? बिल के अंदर से रैबिट बोला, लायन, तुम सिर्फ एक वक्त के भूख मिटाने के लिए दौड़ रहे थे और मैं अपनी जान बचाने के लिए। जान बचाने की रफ्तार सबसे तेज होती है। सीख, जिंदगी हो तो हिम्मत और कोशिश खुद रास्ता बना लेती है। तालाब के देखती।
अरे इतना वो, ये तभी ऑन कर दिया है। अब क्या होगा? बस वापस जाएगी? Thank you. Thank you so much. We are so grateful. Thank you. पहाड़ों के बीच खेलते खेलते एक नन्ही भेड़ का पैर फिसला। वो चीखते हुए नीचे गिरने लगी। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। अचानक वो एक पेड़ की टहनी में अटक गई। नीचे गहरी खाई थी, ऊपर ऊंचा पहाड़। आंखों में आंसू थे, शरीर कांप रहा था। तभी उसने खुद से कहा, अगर हार मान ली तो यहीं खत्म हो जाऊंगी। पूरी ताकत लगाकर उसने टहनी पकड़ी, एक एक कदम चढ़ी और आखिरकार ऊपर पहुंच गई। उस दिन नन्ही भेड़ समझ गई, हिम्मत गिरने से नहीं, उठने से बनती है। हरे भरे जंगल में एक नन्हा बेबी फॉक्स और एक प्यारा बेबी डियर रहते थे। दोनों रोज साथ खेलते हंसते और एक दूसरे का ख्याल रखते। एक दिन खेलते खेलते अचानक बेबी फॉक्स के पापा फॉक्स वहां आ गए। उनकी भूख तेज थी। उन्होंने बेबी डियर को पकड़ लिया। ये देखते ही बेबी फॉक्स दौड़ कर आया और रोते हुए बोला, पापा रुक जाइए, उसे मत खाइए, वो मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। अगर भूख लगी है तो मुझे खा लीजिए। ये सुनकर पापा फॉक्स का दिल कांप उठा। उन्होंने बेबी डियर को छोड़ दिया। उस दिन जंगल ने दोस्ती और बलिदान की सबसे सच्ची मिसाल देखी। I love my country, India. With my hand on my heart, I promise to always be proud. एक छोटा सा पपी था जिसका नाम मोती था। मोती बहुत ही शरारती और बहुत प्यारा था। उसकी आंखों में हमेशा चमक रहती थी और उसकी छोटी सी पूंछ हर समय हिलती रहती थी। वो एक गांव के छोटे से घर के बाहर रहता था और वहां के सभी लोग मोती से बहुत प्यार करते थे। हर सुबह मोती बच्चों के साथ खेलता था, कभी दौड़ता, कभी उछलता, और शाम को जब सूरज ढल जाता तो मोती दादी के पास जाकर चुपचाप बैठ जाता और उनकी मीठी मीठी कहानियां सुनता। एक दिन बच्चों, अचानक जोर की बारिश होने लगी। बारिश इतनी तेज थी कि गांव के सारे लोग अपने अपने घरों में चले गए। तभी मोती ने देखा कि एक छोटी सी बिल्ली पेड़ के नीचे बैठी कांप रही है और बारिश में पूरी तरह भीग रही है। मोती बिल्कुल नहीं डरा।
वो तुरंत उस बिल्ली के पास दौड़कर गया और अपने छोटे से शरीर से उसे ढक लिया। दोनों पूरी तरह भीग गए, लेकिन दोनों सुरक्षित थे। जब गांव वालों ने ये देखा तो उनकी आंखें खुशी और प्यार से भर आईं। उस दिन के बाद बच्चों, मोती सिर्फ एक पपी नहीं रहा, वो पूरे गांव का हीरो बन गया। एक छोटे एलिफेंट के कान बहुत बड़े थे, लेकिन उसका दिल बहुत अकेला था। जब वो अपने ही पैरों में उलझकर गिर जाता तो जंगल के जानवर हंसते थे। एक शांत दोपहर उसकी मुलाकात बरगद के पेड़ के नीचे एक छोटे से माउस से हुई। छोटे एलिफेंट ने पूछा, तुम मुझसे डरते नहीं हो? माउस मुस्कुराया, बड़ा होना डरावना नहीं होता, तेज होना बुरा नहीं होता। उस दिन से वे दोनों गहरे दोस्त बन गए। माउस छोटे एलिफेंट का दुख सुनता और छोटा एलिफेंट अपने बड़े कानों से माउस को बारिश और आंधी से बचाता। एक गर्मी में शिकारी आ गए। छोटा हाथी डर से जम गया। तब माउस, छोटा, तेज और बहादुर, दौड़ा, रस्सियां काट दी। छोटे एलिफेंट ने झुककर माउस को अपनी ट्रंक पर बैठा लिया। तुमने मुझे बचा लिया, छोटे हाथी ने धीमे से कहा। माउस हंसा, दोस्त यही तो करते हैं। और उस ट्री के नीचे बड़े और छोटे ने सीख लिया कि दोस्ती का कोई आकार नहीं होता, सिर्फ दिल होता। अगर आज मैंने उड़ान ना भरी तो क्या कल फूल मुस्कुराएंगे? ये सोचकर नन्ही हनी बी के पंख कांप गए। सुबह की ठंडी हवा में सब हनी बीज निकल चुकी थीं, पर एक हनी बी डरी हुई थी। उसके पंख छोटे थे, दुनिया बड़ी। फिर उसने सूखे फूल को देखा, बिना रस, बिना रंग। उस हनी बी ने गहरी सांस ली और उड़ गई। रास्ते में तेज हवा आई, एक पंख भीग गया, आंखों में आंसू भर आए। मैं नहीं कर पाऊंगी, उसने सोचा। तभी एक फूल बोला, बस थोड़ा और पास आओ। हनी बी पहुंची, रस मिला। लौटते वक्त उसके पंख भारी थे, पर दिल हल्का। अगली सुबह गार्डन खिल उठा, फूल मुस्कुराए। हनी बी समझ गई कि छोटे पंख भी बड़ा बदलाव ला सकते हैं। आइस की दुनिया में एक छोटा सा पेंगुइन था। एक दिन खेलते खेलते वो अपनी मम्मी पापा से खो गया। चारों तरफ सिर्फ सफेद बर्फ और डर। ठंडी हवाओं में पेंगुइन कांप रहा था। भूख लगी थी, पैर थक चुके थे, लेकिन उसकी आंखों में आंसू थे। मम्मी, पापा। रात आई, अंधेरा छाया। पेंगुइन ने अपनी माँ की सिखाई लोरी याद की और खुद से कहा, मैं हार नहीं मानूंगा। कई मुश्किलों के बाद उसने दूर से वही आवाज सुनी, अपने मम्मी पापा की पुकार। भागते हुए, रोते हुए पेंगुइन उनकी गोद में समा गया। तीनों ने एक दूसरे को कस कर पकड़ा। उस दिन पेंगुइन ने सीखा, प्यार रास्ता ढूंढ ही लेता है। एक घने जंगल में एक रैबिट शांति से कैरेट खा रहा था। हवा में ग्रीनरी की खुशबू थी। तभी दूर से एक लायन की नजर उस पर पड़ी। लायन की आंखों में भूख चमकी और वो तेजी से रैबिट की तरफ दौड़ा। लायन को आते देख रैबिट का दिल धक धक करने लगा। वो पूरी ताकत से अपने बिल की ओर भागा। आगे रैबिट, ठीक उसके पीछे लायन। जंगल की जमीन पर बस दौड़ की आवाजें थीं। किसी तरह रैबिट स्पीड से अपने बिल में घुस गया। लायन बाहर आकर रुका और बोला, मैं तो तुमसे तेज दौड़ता हूँ, फिर तुम बच कैसे गए? बिल के अंदर से रैबिट बोला, लायन, तुम सिर्फ एक वक्त के भूख मिटाने के लिए दौड़ रहे थे और मैं अपनी जान बचाने के लिए। जान बचाने की रफ्तार सबसे तेज होती है। सीख, जिंदगी हो
तो हिम्मत और कोशिश खुद रास्ता बना लेती है। तालाब के किनारे एक छोटा डक का बच्चा रहता था। नाम था पंखू। पानी के अंदर एक छोटी फिश रहती थी, चिंकी। पंखू पानी में उतर नहीं सकता था और चिंकी जमीन पर नहीं आ सकती थी। फिर भी हर सुबह वे एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते। पंखू तालाब की सतह पर तैरते पत्ते चिंकी के लिए छोड़ देता ताकि उसे छाया मिले। चिंकी नीचे से छोटी छोटी लहरें बनाती ताकि पंखू को अकेलापन ना लगे। एक दिन तेज बारिश आई, पानी मैला हो गया। पंखू डर गया, चिंकी दिख नहीं रही थी। तभी पानी के नीचे से एक चमकती सी परछाई आई। चिंकी थी सुरक्षित। पंखू की आंखों में खुशी के आंसू थे। उन्होंने समझ लिया, दोस्ती दूरी नहीं देखती। जंगल में एक छोटा और प्यारा कछुआ रहता था। नाम था टिम्मी। वो बहुत समझदार था, लेकिन चलता बहुत धीरे धीरे। बाकी जानवर उसे देखकर हंसते, इतना धीरे, तू तो कहीं पहुंच ही नहीं पाएगा। लेकिन टिम्मी मुस्कुराकर चुपचाप अपनी राह चलता रहता। अचानक तूफान आ गया और उस तूफान में नन्ही खरगोश बच्ची मीरा खो गई। लेकिन टिम्मी ने कहा, मैं मीरा को ढूंढूंगा। पर टिम्मी डरने वालों में से नहीं था। टिम्मी धीरे धीरे तूफान में निकला और आखिरकार मीरा उसे कांपती हुई एक झाड़ी के पास मिल गई। उसने मीरा को अपनी पीठ पर बैठाया और धीरे धीरे लेकिन सुरक्षित घर वापस ले आया। सारे जानवर इकट्ठा हुए। टिम्मी, तुम सच्चे हीरो हो। अब कोई उसका मजाक नहीं उड़ाता और मीरा बन गई टिम्मी की सबसे प्यारी दोस्त। This is unacceptable, Sheru. You're a disgrace to this office. Get it together or you're out. Welcome to Sheru's Swat. It looks amazing, Sharon. Thank you. Enjoy your meal. Here's the payment. Thank you. Order up, fresh and hot. Wow, this looks amazing. Thank you. It smells incredible. Here's the payment. कभी-कभी हार ही जीत का नया रास्ता बन जाती है। Murga baby! Udah, udah, So few left this season. Raju, I have no choice. Please, we can't. She's our family. The debt is due. No choice. I have to. The deal is done. No!
No, Becca! It's okay now. Come on, let's go home. He's stabilizing. The puppy's presence is helping. Look at his feathers now. They're glowing. Thank you. Thank you. Alarm! Big trouble! We have to go! What is it, little one? At the warehouse! A calf? Easy now, little one. In you go. What is? Whoa! What is that? Stop! Stop! जंगल फिर से खुशियों और शांति से भर गया। Where have all the parrots gone? अरे इतना पाओ! लिफ्ट अभी ऑन कर दिया है। अब क्या होगा? बस वापस जाएगी? Thank you. Thank you so much. We are so grateful. Thank you. पहाड़ों के बीच खेलते खेलते एक नन्ही भेड़ का पैर फिसला। वो चीखते हुए नीचे गिरने लगी। दिल जोर जोर से धड़क रहा था।
अचानक वो एक पेड़ की टहनी में अटक गई। नीचे गहरी खाई थी, ऊपर ऊंचा पहाड़। आंखों में आंसू थे, शरीर कांप रहा था। तभी उसने खुद से कहा, अगर हार मान ली तो यहीं खत्म हो जाऊंगी। पूरी ताकत लगाकर उसने टहनी पकड़ी, एक एक कदम चढ़ी और आखिरकार ऊपर पहुंच गई। उस दिन नन्ही भेड़ समझ गई, हिम्मत गिरने से नहीं, उठने से बनती है। I love my country, India. With my hand on my heart, I promise to always be proud. एक छोटा सा पपी था जिसका नाम मोती था। मोती बहुत ही शरारती और बहुत प्यारा था। उसकी आंखों में हमेशा चमक रहती थी और उसकी छोटी सी पूंछ हर समय हिलती रहती थी। वो एक गांव के छोटे से घर के बाहर रहता था और वहां के सभी लोग मोती से बहुत प्यार करते थे। हर सुबह मोती बच्चों के साथ खेलता था, कभी दौड़ता। हरे भरे जंगल में एक नन्हा बेबी फॉक्स और एक प्यारा बेबी डियर रहते थे। दोनों रोज साथ खेलते, हंसते और एक दूसरे का ख्याल रखते। एक दिन खेलते खेलते अचानक बेबी फॉक्स के पापा फॉक्स वहां आ गए। उनकी भूख तेज थी। उन्होंने बेबी डियर को पकड़ लिया। ये देखते ही बेबी फॉक्स दौड़ कर आया और रोते हुए बोला, पापा रुक जाइए, उसे मत खाइए, वो मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। अगर भूख लगी है तो मुझे खा लीजिए। ये सुनकर पापा फॉक्स का दिल कांप उठा। उन्होंने बेबी डियर को छोड़ दिया। उस दिन जंगल ने दोस्ती और बलिदान की सबसे सच्ची मिसाल देखी। गांव का हीरो बन गया। एक छोटे एलिफेंट के कान बहुत बड़े थे, लेकिन उसका दिल बहुत अकेला था। जब वो अपने ही पैरों में उलझकर गिर जाता तो जंगल के जानवर हंसते थे। एक शांत दोपहर उसकी मुलाकात बरगद के पेड़ के नीचे एक छोटे से माउस से हुई। छोटे एलिफेंट ने पूछा, तुम मुझसे डरते नहीं हो? माउस मुस्कुराया, बड़ा होना डरावना नहीं होता, तेज होना बुरा नहीं होता। उस दिन से वे दोनों गहरे दोस्त बन गए।
माउस छोटे एलिफेंट का दुख सुनता और छोटा एलिफेंट अपने बड़े कानों से माउस को बारिश और आंधी से बचाता। एक गर्मी में शिकारी आ गए। छोटा हाथी डर से जम गया। तब माउस, छोटा, तेज और बहादुर, दौड़ा, रस्सियां काट दी। छोटे एलिफेंट ने झुककर माउस को अपनी ट्रंक पर बैठा लिया। तुमने मुझे बचा लिया, छोटे हाथी ने धीमे से कहा। माउस हंसा, दोस्त यही तो करते हैं। और उस ट्री के नीचे बड़े और छोटे ने सीख लिया कि दोस्ती का कोई आकार नहीं होता, सिर्फ दिल होता है। एक छोटा सा काऊ बेबी बबलू लगती। अगर आज मैंने उड़ान ना भरी तो क्या कल फूल मुस्कुराएंगे? ये सोचकर नन्ही हनी बी के पंख कांप गए। सुबह की ठंडी हवा में सब हनी बीज निकल चुकी थी, पर एक हनी बी डरी हुई थी। उसके पंख छोटे थे, दुनिया बड़ी। फिर उसने सूखे फूल को देखा, बिना रस, बिना रंग। उस हनी बी ने गहरी सांस ली और उड़ गई। रास्ते में तेज हवा आई, एक पंख भीग गया, आंखों में आंसू भर आए। मैं नहीं कर पाऊंगी, उसने सोचा। तभी एक फूल बोला, बस थोड़ा और पास आओ। हनी बी पहुंची, रस मिला। लौटते वक्त उसके पंख भारी थे, पर दिल हल्का। अगली सुबह गार्डन खिल उठा, फूल मुस्कुराए। हनी बी समझ गई कि छोटे पंख भी बड़ा बदलाव ला सकते हैं। आइस की दुनिया में एक छोटा सा पेंगुइन था। एक दिन खेलते खेलते वो अपनी मम्मी पापा से खो गया। चारों तरफ सिर्फ सफेद बर्फ और डर। ठंडी हवाओं में पेंगुइन कांप रहा था। भूख लगी थी, पैर थक चुके थे, लेकिन उसकी आंखों में आंसू थे। मम्मी, पापा। रात आई, अंधेरा छाया। पेंगुइन ने अपनी माँ की सिखाई लोरी याद की और खुद से कहा, मैं हार नहीं मानूंगा। कई मुश्किलों के बाद उसने दूर से वही आवाज सुनी, अपने मम्मी पापा की पुकार। भागते हुए, रोते हुए पेंगुइन उनकी गोद में समा गया। तीनों ने एक दूसरे को कस कर पकड़ा। उस दिन पेंगुइन ने सीखा, प्यार रास्ता ढूंढ ही लेता है। एक घने जंगल में एक रैबिट शांति से कैरेट खा रहा था। हवा में ग्रीनरी की खुशबू थी। तभी दूर से एक लायन की नजर उस पर पड़ी। लायन की आंखों में भूख चमकी और वो तेजी से रैबिट की तरफ दौड़ा। लायन को आते देख रैबिट का दिल धक धक करने लगा। वो पूरी ताकत से अपने बिल की ओर भागा। आगे रैबिट, ठीक उसके पीछे लायन। जंगल की जमीन पर बस दौड़ की आवाजें थीं। किसी तरह रैबिट स्पीड से अपने बिल में घुस गया। लायन बाहर आकर रुका और बोला, मैं तो तुमसे तेज दौड़ता हूँ, फिर तुम बच कैसे गए? बिल के अंदर से रैबिट बोला, लायन, तुम सिर्फ एक वक्त के भूख मिटाने के लिए दौड़ रहे थे और मैं अपनी जान बचाने के लिए। जान बचाने की रफ्तार सबसे तेज होती है। सीख, जिंदगी हो तो हिम्मत और कोशिश खुद रास्ता बना लेती है। तालाब के किनारे एक छोटा डक का बच्चा रहता था। नाम था पंखू। पानी के अंदर एक छोटी फिश रहती थी, चिंकी। पंखू पानी में उतर नहीं सकता था और चिंकी जमीन पर नहीं आ सकती थी। फिर भी हर सुबह वे एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते। पंखू तालाब की सतह पर तैरते पत्ते चिंकी के लिए छोड़ देता ताकि उसे छाया मिले। चिंकी नीचे से छोटी छोटी लहरें बनाती ताकि पंखू को अकेलापन न लगे। एक दिन तेज बारिश आई, पानी मैला हो गया। पंखू डर गया, चिंकी दिख नहीं रही थी। तभी पानी के नीचे से एक चमकती सी परछाई आई। चिंकी थी सुरक्षित। पंखू की आंखों में खुशी के आंसू थे। उन्होंने समझ लिया, दोस्ती दूरी नहीं देखती।
This is unacceptable, Sheru. You're a disgrace to this office. Get it together or you're out. Welcome to Sheru's Swat. It looks amazing, Sharon. Thank you. Enjoy your meal. Here's the payment. Thank you. Order up, fresh and hot. Wow, this looks amazing. Thank you. It smells incredible. Here's the payment. कभी कभी हार ही जीत का नया रास्ता बन जाती है।